क्या आप जानते हैं हर फैंसी डायमंड का शेप हमारे नेचर से जुड़ा हुआ है। ये एक सीक्रेट है, एंड तक देखना। जैसे राउंड शेप, ये सिर्फ क्लासिक शेप नहीं, ये रिप्रेजेंट करता है हमारी अर्थ को, जहाँ इस ब्रह्मांड में ह्यूमन पाए जाते हैं। पियर शेप रिप्रेजेंट करता है पौधे के पत्ते को, जहाँ से फोटोसिंथेसिस के जरिए पहली बार पृथ्वी पर खाना बनता है। मार्की शेप आंखों और होठों के शेप से इंस्पायर होकर बनाया गया है। और हार्ट शेप, ये तो नेचर का सबसे बड़ा इमोशन है, लव। डीएनडी डायमंड में हम सिर्फ डायमंड पॉलिश नहीं करते, हम नेचर से इंस्पायर होकर टाइमलेस ज्वेलरी बनाते हैं। तो बताओ, कौन सा शेप सबसे ज्यादा आपको अट्रैक्ट करता है? हम आपको उसी शेप में डायमंड ज्वेलरी बना के भेजेंगे।